हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये दी एविस विला है जो करजत में है। अभी हम जो अपने कस्टमर को लाए थे वो उनको एक और विला पसंद नहीं आया, तो फिर हम यहाँ पे लाके ड्रॉप किए उनको। क्योंकि इसका फ्रंट एंट्री ये है। यहाँ पे आप जैसे एंटर करेंगे भोलेनाथ जी का दर्शन होगा, जो कि अभी फाउंटेन बंद था, लेकिन शायद आप बाद में आएंगे कभी तो फाउंटेन चालू रखेंगे। देखिए दोस्तों, द एविस विलेज, श्री देव।